أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعتي وهذا من عدوي یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان کیا جا رہا تھا سورہ قصص سے، 20 پارے کی ایک سورت ہے سورۃ القصص، اس سے موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان کیا جا رہا تھا۔ کل اس کا ایک رکوع ختم ہوا تھا جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے بچپنے کے حالات بیان کیے کہ جب سے پیدا ہوئے، پیدا ہونا بھی ان کا عجیب، اور پھر پیدا ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے دشمن کے ملک میں ان کی حفاظت کی، اور جس بچے کی وجہ سے انہوں نے ہزاروں بچے قتل کیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بچے کو ان کے محل میں پہنچایا، فرعون کے محل میں اسی بچے کو پہنچایا، اور یہ بچہ موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں رہنے لگے۔ فرعون اور آسیہ اس کو ان کو بیٹے کی طرح رکھتے ہیں۔ ابھی زمانہ گزرتا گیا، موسیٰ علیہ السلام سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کو پتا تھا کہ میں بنی اسرائیل سے ہوں اور یہ فرعون جو ہے یہ قبطی قوم سے ہیں، اور وہ دیکھ رہے تھے کہ جو کچھ بنی اسرائیل پر ظلم کیا جا رہا ہے وہ سب موسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے تھے۔ شاہی خاندان میں بڑے ہو رہے ہیں، سب کچھ دیکھ رہے ہیں۔ اللہ آگے دوسرے رکوع میں ان کی جوانی کے حالات بیان فرما رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ۔ اللہ فرما رہے ہیں ولما بلغ اشدہ واستوى آتیناہ حکما وعلما، کہ جب موسیٰ علیہ السلام جوانی کو پہنچے، طاقت بھرپور توانائی کو پہنچے اور پورے جوان ہو گئے، تو ہم نے انہیں حکمت اور علم عطا فرمایا۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اسی طرح ہم نیکوکاروں کے ساتھ کیا کرتے ہیں، نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ کیا مطلب؟ کہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو بھی اپنی جوانی، یعنی اللہ فرمانا چاہتے ہیں اس میں کہ جو بھی اپنی جوانی کی زندگی اچھے طور پر گزارے گا بچپنے سے جوانی تک، اس سے پہلے بتایا تھا نور، علم جو ہے یہ اللہ کا ایک نور ہے۔ العلم نور من الہی ونور اللہ لا یعطى لعاصی، کہ علم اللہ کا ایک نور ہے اور اللہ اپنا نور کسی نافرمان کو نہیں دیتے۔ اللہ یہاں فرما رہے ہیں کذالک نجزی المحسنین، ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں۔ کیسا بدلہ؟ آتیناہ حکمہ وعلمہ، کہ ہم ہر نیکی کرنے والے کو ہم حکمت بھی عطا کرتے ہیں اور علم بھی عطا کرتے ہیں۔ علم اللہ کا خزانہ ہے، ہاں اگر ہم تقوی اختیار کریں گے اللہ ہمیں علم عطا فرمائیں گے۔ بہرحال اب موسیٰ علیہ السلام جب بڑے ہو گئے تو موسیٰ علیہ السلام یہ سارے حالات دیکھ رہے تھے۔ اب ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام ایسے وقت میں نکلے شہر میں کہ جب سارے لوگ سوئے ہوئے تھے۔ مفسرین نے لکھا ہے دوپہر کا وقت تھا، لوگ قیلولہ میں مشغول تھے، سوئے ہوئے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ دو آدمی، فوجد فیہا رجلین یقتتلان، دو آدمی لڑ رہے ہیں، اس میں ایک بنی اسرائیل کے قوم سے تھا اور ایک قبطی قوم سے تھا۔ اس سے پہلے اس کا مختصر سا کچھ حال گزر چکا۔ اب موسیٰ علیہ السلام جو بنی اسرائیل کی قوم سے تھا، اس نے کیا کیا؟ موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پکارا کہ بھائی تم میری مدد کرو، یار مجھ پر ظلم کر رہا ہے۔ اب موسیٰ علیہ السلام کے سینے میں وہ آگ تو بھڑک ہی رہی تھی، وہ دیکھ رہے تھے کہ کتنا ظلم کر رہا ہے فرعون اور فرعون کی قوم بنی اسرائیل۔ موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا؟ اس کو سمجھایا ہوگا، ظاہر سی بات ہے اس کو سمجھایا ہوگا کہ بھائی مت کر ایسا، لیکن وہ مانا نہیں۔ اللہ فرماتے فوکزہ موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام نے اسے ایک مکہ مارا۔ اب نبی کا مکہ ظاہر سی بات ہے اتنی زور، حالانکہ مارنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، بس ایسے اس کو سبق سکھانے کے لیے۔ اللہ فرماتے فقضا علی، وہیں پر وہ مر گیا۔ ہاں نبی کا مکہ جب پڑا تو وہ مر گیا۔ اب موسیٰ علیہ السلام کا تو کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا، اور ظاہر سی بات ہے یہ انجانے میں ہو گیا۔ فوراً ان کی زبان، انہوں نے دیکھا کہ یہ تو مر گیا تو ان کی زبان سے نکلا قال ھذا من عمل الشیطان، یہ تو شیطان کا کام ہو گیا، شیطان اپنا کام کر گیا، شیطان نے مجھ سے اپنا کام کرا لیا۔ اور فرمایا انہ عدو مضل مبین، ہاں یہ کھلا دشمن ہے، گمراہ کرنے والا کھلا دشمن ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ سے انہوں نے معافی مانگی، اللہ میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا، ربی انی ظلمت نفسی، میرے رب میں نے اپنے آپ پر ظلم کر دیا ہے، فاغفر لی، آپ مجھے معاف فرما دیں۔ اللہ تبارک، چونکہ اللہ جانتے تھے، اللہ کو پورے حالات کا علم ہے، اللہ کو پتا تھا موسیٰ کے مارنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، فاغفر لی فغفر اللہ، چنانچہ اللہ نے انہیں معاف فرما دیا۔ پھر کیا ہوا؟ اب موسیٰ علیہ السلام نے یہ طے کر لیا کہ یہ سارے جھگڑے ہو رہے ہیں فرعون کی وجہ سے اور میں رہ رہا ہوں فرعون کے ساتھ،
यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं قال ربي بما انعمت علي فلن اكون ظهيرا للمجرمين, ए अल्लाह तूने मुझ पर इतने एहसानात किए, तूने मुझ पर नेमतें की इनामात किए, अब मैं तुझसे वादा करता हूँ फलन اكون ظهيرا للمجرمين कि मैं मुजरिमों के साथ नहीं रहूँगा। यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने अंजाम को सोचा कि सारी चीज़ें क्यों हो रही है, ये लड़ाई झगड़े क्यों हो रहा है, ये फिरौन की वजह से हो रहा है, इसलिए कि फिरौन की वजह से उसकी कौम बनी इसराइल पर जुल्म करती है, और नतीजतन ये हुआ कि आज मेरी वजह से एक बंदे का कत्ल हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने तय कर लिया कि चाहे ये लोग मुझे अपने बेटे की तरह रखते लेकिन मुझे नहीं जाना इनके महल में, अब मैं यहाँ नहीं रहूँगा। हुआ क्या, इतने में मूसा अलैहिस्सलाम हालात की खबर, इसलिए कि मर्डर हो गया था उनके हाथ से, मूसा अलैहिस्सलाम हालात की खबर रख रहे थे कि क्या हो रहा है क्या हो रहा है, कि दूसरे दिन फिर इसी तरह सुबह मूसा अलैहिस्सलाम जब निकले तो वही शख्स जिसने कल मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया था अपनी मदद के लिए बनी इसराइल का, उसने फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा फिर वो किसी के साथ झगड़ रहा है, फिर उसने मदद के लिए पुकारा कि मूसा तुम मदद करो। मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा ये तो वही है जो कल झगड़ रहा था, वही है जिसकी वजह से एक आदमी का कत्ल हो गया। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे कहा, उसने मदद के लिए पुकारा, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा इन नकल गवी यू मुबीन, हाँ कल भी तूने मदद के लिए बुलाया था, आज भी तू तो लड़ाकू है, तू ही है शैतान, तू ही है सर्कस, तू ही है सर्कस। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने जो उसके साथ जो लड़ रहा था, जिसके साथ वो लड़ रहा था या वो उसके साथ लड़ रहा था, किप्ती था सामने वाला, तो उसको समझाने के लिए कि भाई छोड़ो छोड़ दो यार छोड़ दो। अब जब मूसा अलैहिस्सलाम उसकी तरफ बढ़े तो उसको क्या लगा, जो बनी इसराइल का जो था आदमी वो ये समझा कि मूसा अलैहिस्सलाम मुझे मारने आ रहे हैं, जैसा कल उसको मुक्का मारा था आज मुझे मार देंगे। तो उसने कहा या मूसा अतुरीद अंतक्तुलनी कमा कतल कमा कतल तनफसम बिल अम्स, ये मूसा क्या तू मुझे कत्ल करना चाहता है जैसा कि तूने कल एक आदमी को मार दिया था। अब जाहिर सी बात है मूसा अलैहिस्सलाम ने तो उसके हक में थे, मूसा अलैहिस्सलाम तो अपनी कौम के बंदे के हक में थे, उसके हक में थे, मूसा को कितना गुस्सा होगा। और उसने कहा तुम तो जब्बार हो जालिम हो, हाँ ज़मीन में जुल्म कर रहे हो और तुम मुस्लिह नहीं हो, उमा अन तकून मिनल मुस्लिहीन। अब मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ा गुस्सा आया लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने कुछ नहीं किया उसके साथ कोई सुर। अब ये बात फैल गई कि मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ मर्डर हुआ है, एक आदमी का कत्ल हुआ है। इतने में फिरौन के लोगों तक ये बात, फिरौन की पुलिस तक ये बात पहुँच गई। जब पहुँच गई तो एक एक आदमी जो मूसा अलैहिस्सलाम का खैर खा था वो दौड़ते हुए शहर के दूर से दौड़ते हुए मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया, जिसको अल्लाह ने नकल किया वजा रजुल मिन अक्सल मदीनती यसआ, एक आदमी आया और उसने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि फिरौन के लोग तुम्हें कत्ल करने की साजिश कर रहे हैं, हाँ उन्हें पता चल गया कि तुमने एक किप्ती को मार दिया लिहाजा वो तुम्हें मार देंगे, मेरी राय ये है फखरुज तुम यहाँ से निकल जाओ, इस शहर से भाग जाओ, इन्नी लक मिनन नासीन में तुम्हारा खैर खा हूँ। चुनांचे मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से निकल गए। अब कहाँ गए, मिस्र में रहते थे, मिस्र से मूसा अलैहिस्सलाम ने मदियन का रुख किया। मदियन जो है ये फिरौन की हुकूमत से बाहर का हिस्सा था लेकिन पूरे तरीके से रास्ता जानते नहीं थे मूसा अलैहिस्सलाम, इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की वलम्मा तवज्जह तिल्का मदियन, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मदियन का रुख किया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की असा रब्बी अन यहदियनी सवा सबील, मुझे मेरे अल्लाह से उम्मीद है कि मेरा रब मुझे सीधा रास्ता बता देगा, मुझे रास्ता बता देगा मदियन का। अल्लाह ने रास्ता बताया, मदियन पहुंच गए। अब जब मदियन में दाखिल हुए तो वहाँ उन्होंने देखा कि कुआं है, कुएं से कुछ लोग अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं, जिसको अल्लाह ने यह नकल किया वलम्मा वरद मा मदियन वजद अलैहि उम्मतम मिनन नास यस्कून, कुछ लोग पानी पिला रहे हैं और वहाँ पर दो औरतें, दो जवान लड़कियाँ अलग से खड़ी हुई हैं और वो इंतज़ार कर रहे हैं कि ये लोग पानी पिला कर जाएंगे तो हम अपने जानवरों को पानी पिलाएंगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा काला मा खतबुकुमा, उन औरतों से, उन लड़कियों से पूछा कि भाई तुम्हारा क्या हुआ, तुम क्यों पानी नहीं पिला रही हो। देखो इससे मालूम होता है कि अगर हम देखें किसी औरत को फितने का अंदेशा ना हो और हम देखें किसी औरत को परेशानी में तो हम उससे पूछ सकते हैं, हम उसकी मदद के लिए उससे पूछ सकते हैं कि भाई क्या हुआ, कुछ अब ठीक तो है, कुछ परेशानी है, अगर कोई परेशानी है तो हम आपकी मदद कर सकते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा قالت لا نسقي حتى يسقي الرعاء, ये जब तक ये चरवाहे पानी नहीं पिला लेते वहाँ तक हम पानी नहीं पिला सकते, इसलिए कि शर्म हया वाली औरतें थी। और ये दो औरतें कौन थी, ये दो लड़कियाँ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की लड़कियाँ थी जो मदियन में अल्लाह ताला ने उनको नबी बनाकर भेजा था मदियन वालों की हिदायत के लिए। अजीब बात, अल्लाह ने यहाँ पर इनकी मुलाकात करा दी और वो कहने लगी वो अबूना शेखुल कबीर, मूसा अलैहिस्सलाम के जाहिर है फौरन जहन में आया होगा कि लड़कियों को क्यों भेजा, हाँ कोई बाप भी आ सकता था, बेटा भी आ सकता था, तो उन्होंने जाहिर कर दिया कि भाई हमारे घर में कोई मर्द नहीं है, एक मर्द है बेचारे हमारे वालिद हैं और वो भी बूढ़े हैं, इसलिए वो जानवरों को पानी पिलाने नहीं आ सकते।
चुनांचे मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, उनसे पूछा कि भाई यहाँ करीब में कोई कुआं है, यहाँ तो चलो बहुत भीड़ है, कोई कुआं है करीब में? तो उन्होंने बताया कि ये पास ही एक कुआं है, लेकिन उसके ऊपर एक बहुत भारी पत्थर है जिसकी वजह से लोग उसको पत्थर को हटा नहीं सकते। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा चलो वहाँ जाते। करीब ही था, वहाँ पहुँचे, मूसा अलैहिस्सलाम ने अकेले, नबी की ताकत थी, अकेले उस पत्थर को उठाया और पत्थर को उठाकर साइड में रखा और वहाँ से उनके जानवरों को पानी पिला दिया। अब ये तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनका काम कर दिया। अब मूसा अलैहिस्सलाम एक दरख्त के साए में आ गए। अल्लाह फरमाते ثم تولى الى الظل, फिर वो एक साए में आ गए और अल्लाह से दुआ की रब्बी इन्नी लिमा अनजलत इलैया मिन खैरिन फकीर। अल्लाह से दुआ की अल्लाह तो जो भलाई मेरे लिए तू मुकद्दर करे मैं उसका मोहताज हूँ। यानी मूसा अलैहिस्सलाम बेसरो सामानी की हालत में थे, उनको कुछ पता नहीं था कि आगे क्या होगा। ये अजीब बात, यहाँ हमारे उस्ताद बताते हैं कि ये एक वजीफ़ा है, जिन लोगों की शादी नहीं होती, जिन लोगों की रिश्ता नहीं होता, उनके लिए बेहतरीन वजीफ़ा है। अजीब बात, जब ये मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ पढ़ी उसी वक्त अल्लाह ताला ने उनकी शादी का इंतज़ाम कर दिया। हाँ, तो अगर किसी की शादी में रिश्ते में देर होते हो तो ये वजीफ़ा पढ़े रब इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। बहरहाल अब मूसा अलैहिस्सलाम तो बेचारे अपना काम कर रहे थे, साए में आकर अल्लाह से दुआ में मशगूल हो गए थे, अल्लाह से दुआ कर रहे थे, अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गए थे। वो लड़की, वो दो लड़कियां अपने घर गई, घर से उनमें से एक लड़की वापस आई, फजाअतु इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया। अल्लाह फरमाते हैं कि शर्माते हुए वो लड़की चलकर वापस आई, लड़की वापस आई और कालत इन अभी, मुफस्सिरीन ने लिखा है वो इतनी शर्मी, नबी की बेटी थी, कैसी तरबियत की होगी नबी ने, वो इतनी शर्मीली लड़की थी, मुफस्सिरीन ने लिखा है कि उसने अपना चेहरा भी मूसा अलैहिस्सलाम के सामने जाहिर करना गवारा नहीं किया और अपनी आस्तीन से, जाहिर सी बात उस वक्त पर्दे के इतने अहकाम नहीं थे, तो उसने अपनी आस्तीन से ऐसे अपने चेहरे को छुपाया और मूसा अलैहिस्सलाम से कहा इन अभी यदऊक, मेरे वालिद आपको बुला रहे, लियज़ीक अजरमा सतैत लना, ताकि तुम्हें वो इनाम दे तो जो आपने उसके बदले इनाम दे जो आपने हमारे जानवर को पानी पिला दिया। अब मूसा अलैहिस्सलाम तो इंतज़ार में थे कि इसलिए कि वहाँ उन्हें कोई पहचानने वाला नहीं था, कोई नहीं था, हाँ बेचारे अनजाने थे। चुनांचे वो गए उनके घर लड़की के साथ, लेकिन अजीब बात मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, ये देखिए हमें सबक मिलता है कुरान से, हमें ये सबक मिलता है कि नबी की ज़िंदगी से। मूसा अलैहिस्सलाम ने लड़की को कहा कि तुम पीछे चलना, मैं आगे चलूंगा, तुम पीछे चलना, पीछे से तुम रास्ता बताना। क्यों? मूसा अलैहिस्सलाम नहीं चाहते थे कि किसी गैर महरम के जुस्से पर भी यानी बदन पर मेरी नजर पड़े, चाहे वो पूरे जिस्म में थी, पूरे पूरे कपड़ों में थी, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम नहीं चाहते थे। उन्होंने कहा कि पीछे से तुम रास्ता बताना। चुनांचे उसने ऐसा ही किया। जब घर पहुंच गए, मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम से। शोएब अलैहिस्सलाम उनके वालिद थे लड़कियों के। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूरा किस्सा बयान कर दिया, वो बस सारे कसद मेरे साथ ये वाकया पेश आया और सब पूरा बता दिया। उन्होंने कहा काला ला तखफ, डरो नहीं, नजौत मिन अल-क़ौम अज़-ज़ालिमीन, अब तुम जालिम कौन से नजात पा गए। क्यों? इसलिए कि मदियन जो है ये फिरौन की ममलकत में नहीं आता था, फिरौन की हुकूमत में नहीं आता, लिहाजा तुम फिक्र न करो, तुम्हें नजात मिल गई। अब क्या हुआ, वो जो लड़की जिसका नाम मुफस्सिरीन ने लिखा है सफूरा, सफूरा उस लड़की का नाम था, कालत इहदाहुमा या अबत इस्तअजिर, उसने कहा कि अब्बा जान इस आदमी को, ये बेचारा बहुत भूला मालूम हो रहा है, इस आदमी को आप मजदूरी पर रख लीजिए। और उसने बयान किया इन्ना खैर मन इस्तअजरतल क़वीयुल अमीन, देखिए अल्लाह ने उसकी बात को नकल किया, क्या बेहतरीन बात उसने बताई। उसने कहा कि मजदूर के अंदर जो सिफात होनी चाहिए वो इस बंदे में पाई जा रही है। क्या सिफत? एक तो ये कवी है, ताकतवर है और अमीन है। हाँ, ये कयामत तक के लिए जो मालिक है बहुत से उनके लिए हिदायत है, सामान है हिदायत का कुरान के अंदर। ये बताया कि अगर तुम्हें अगर कोई मजदूर तलाश करना हो तो दो चीज़ें तलाश करो, उसके अंदर दो चीज़ें पाई जा रही है, उसको अपना खादिम बना लो, अपना अपना अपने दुकान पर अपने रख लो। एक तो है कि वो ताकतवर हो जहनी एतबार से और जिस्मानी एतबार से, अगर ताकतवर होगा आपका काम करेगा। दूसरा अमीन हो, बहुत ज़रूरी है, अगर अमानतदार नहीं होगा तो आपका जो कुछ जमा किया वो भी सब लूट कर ले जाएगा, अमानतदार हो। हाँ, अच्छा ये इस औरत को कैसे पता चला कि मूसा अलैहिस्सलाम में ये दोनों सिफत है? तो उसमें लिखा है कि पहली ताकतवर होना तो इसलिए पता चला कि मूसा अलैहिस्सलाम ने वहाँ कुएं से उस पत्थर को अकेले, जिसको कई लोग मिलकर उठा नहीं सकते थे, अकेले मूसा अलैहिस्सलाम ने उठा कर रख दिया। अच्छा अमीन होना कैसे पता चला? अमीन होना इस वजह से पता चला कि मूसा अलैहिस्सलाम की उसने अमानतदारी देखी, कि जो एक लड़की पर निगाह नहीं उठा सकता, उसने मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कि तुम मेरे पीछे चलना मैं आगे चलूंगी। कितना अमानतदार होगा वो शख्स जो निगाह उठाना गवारा नहीं करता, वो किसी के माल पर क्या डकैती करेगा, किसी के माल में क्या खयानत करेगा। चुनांचे उसने कहा कि अब्बा इसको आप मजदूरी पर रख लीजिए। हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई मेरी दो बेटियां हैं, मूसा अलैहिस्सलाम के सामने खुद पेशकश की,
मूसा अलैहिस्सलाम की वो तो खुद पेशकश की, भाई मेरी दो बेटियां हैं, मैं चाहता हूँ कि दोनों में से किसी एक का निकाह तुमसे कर दूँ। अच्छा मजदूरी क्या रहेगी, ए मेहर क्या रहेगा, मेहर ये रहेगा कि तुम 8 साल तक मेरे यहाँ खिदमत करोगे, 8 साल तक मेरे यहाँ खिदमत करोगे। वो बकरियाँ चराने का जो अमल, ये अमल अल्लाह ताला ने हर नबी से लिया है बकरियाँ चराने का, इसलिए कि बकरियाँ और जानवर चराने के अंदर बहुत बर्दाश्त से काम लेना पड़ता है, इसलिए कि आगे चलकर नबी को जो है ना वो उम्मत को रहनुमाई करनी होती है। तो ये बहुत, तो 8 साल तक कहा कि तुम बकरियाँ चराओगे मूसा अलैहि सलाम, अगर तुम 10 पूरा कर लो तो ये तुम्हारे फैसला है, अच्छी बात है। मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि ठीक है, कबूल कर लिया। यहाँ मूसा अलैहि सलाम का निकाह हो गया, हज़रत शुएब अलैहि सलाम की एक बेटी से मूसा अलैहि सलाम का निकाह हो गया। आगे फिर अल्लाह ताला वो किस्सा बयान कर रहे हैं जब मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह नबुव्वत से नवाज रहे। इंशाल्लाह कल मौका मिला तो उसको बयान किया जाएगा। देखिए ज़कात के कुछ मसाइल चल रहे थे। अगर किसी का सामान गुम हो गया, अगर किसी का सामान गुम हो गया या चोरी हो गया या लूट लिया गया, अब वो सामान तो चला गया, अब वो उसकी मिल्कियत में है नहीं, तो उस पर ज़कात नहीं आएगी। मसलन किसी के 1 लाख रुपए चोरी हो गए, गुम हो गया या कोई लूट कर ले गया, तो उस पर ज़कात नहीं आएगी। हाँ बाद में 1 साल के बाद 2 साल के बाद अगर वो मिल गए तब भी ये जो अय्याम हैं 1 साल 2 साल जो उसके पास माल नहीं था उसमें ज़कात नहीं आएगी। क्यों? इसलिए कि उसके पास माल था ही नहीं, वो तो माल चला गया। अच्छा इसी तरह एक शख्स ने पूरा माल सदका कर दिया, पूरा माल सदका कर दिया, तो उसमें से जो ज़कात थी वो साकित हो जाएगी। भाई एक शख्स साहिब निसाब था, 10,000-15,000 रैन उसके पास थे, उसमें ज़कात वाजिब हो रही थी। अब उस शख्स ने क्या किया, उठाकर पूरा ही माल सदका कर दिया, तो जो ज़कात का हिस्सा था वो भी साकित हो जाएगा, यानी वो माफ़ हो जाएगा। लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए, पूरा का पूरा माल अल्लाह के रास्ते में सदका नहीं करना चाहिए। ये नबी अलैहिस्सलाम ने हमें तालीम दी है, इसलिए कि कादल फ़क्र अन यकून कुफ्रा, बहुत सी मरतबा ऐसा होता है फ़क्र, फ़कीरी आदमी को कुफर तक पहुंचा देती है। इसलिए हमें शरीयत ने सिखाया कि भाई नहीं, हाँ अपने ईमान को बचाने के लिए अपने पास पैसा रखना चाहिए। हज़रत सुफियान बिन उयैना का कौल है, या सुफियान सौरी दोनों में से किसी एक का कौल है कि सहाबा के ज़माने में उस वक्त वो था, वो जज्बा था, वो ईमान था कि लोग पैसे जमा करने को क्या समझते थे, ये ऐब समझते थे। लेकिन अब जमा करने चाहिए पैसे, क्यों? इसलिए कि बहुत सी गैर कौम, बहुत से गैर लोग हमें पैसों का लालच देकर हमारे मुसलमानों से ईमान छीन रहे हैं, हमारे मुसलमानों से ईमान छीन रहे हैं। और अजीब बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में भी मिलता है, अल्लाह के नबी भी देखते थे, हालात देखकर सदका ले लिया करते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक जंग के मौके पर पूरा का पूरा सामान दे दिया, घर का पूरा सामान ले आए, एक तिनका भी नहीं छोड़ा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा का सारा कबूल कर लिया। क्यों? अल्लाह के नबी को पता था कि अबू बकर वो है कि चाहे इसके पास कुछ हो या ना हो, अबू बकर ईमान से कभी ज़र्रा बराबर आगे पीछे नहीं हो सकता। लेकिन दूसरे मौके पर एक शख्स हाजिर हुआ और उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सोने का डला, ऐसा छोटा सा डला था, वो पेश किया कि या रसूल अल्लाह ये सदका है, सदका है मुसलमानों के लिए। अल्लाह के नबी ने उसको वापस कर दिया। फिर दूसरी मरतबा पेश किया, रसूल अल्लाह ये वापस कर दिया। फिर तीसरी मरतबा पेश किया, रावी कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको हाथ में लिया और इतनी ज़ोर से फेंका कि अगर उसको लग जाता तो उसका सर फट जाता। क्यों? अल्लाह के नबी ने क्यों कबूल नहीं किया? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि अगर इससे कबूल कर लिया गया तो हो सकता है कि इसका मसला हो जाएगा, अगर ये फ़कीर हो गया तो ईमान पर रहना मुश्किल हो जाएगा। कि अल्लाह के नबी उसके हालात को जानते थे, इसलिए हमें बताया गया। आम तौर पर आम आदमी को, उम्मत को ये सबक दिया गया कि भाई हमारा पूरा का पूरा माल सदका न करें बल्कि कुछ माल अपने पास रखा जाए। बहरहाल इसी तरह एक मसला ये पेशगी ज़कात अदा करना, भाई पेशगी यानी पहले से, भाई एक आदमी पर ज़कात मसलन अभी वाजिब हो रही है, रमज़ान टू रमज़ान को ज़कात निकाल रहे हैं, लेकिन एक आदमी ने चाहा कि 1 साल की या 6 महीने की एक साल की ज़कात और निकाल दें, मसलन इस साल के कि भाई आइंदा साल की भी निकाल दें, 2 साल की 1 साथ ज़कात, तो अगर उसने निकाली तो अदा हो जाएगी, बल्कि ये एहसान होगा, हैं ये एहसान होगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने वाजिब तो 1 साल की थी, उसने दोनों साल की निकाल दी 1 साथ, अच्छा होगा। लेकिन उसमें ये याद रखें कि जो दरमियान साल में जो माल बढ़ता जाएगा जिसकी ज़कात नहीं निकाली उसकी फिर अलग से ज़कात निकाल दे। अच्छा गिरवी रखी हुई चीज़, बहुत सी मरतबा ऐसा होता है कि भाई सोने का हार है ये किसी को गिरवी रखाना पड़ता है ज़रूरत के लिए, तो गिरवी रखाई तो इसकी ज़कात किस पर है? तो गिरवी रखी हुई चीज़ के बारे में मसला ये है कि जिसकी चीज़ है उस पर भी ज़कात नहीं होगी और जिसके पास गिरवी रखाई गई है उस पर भी ज़कात नहीं होगी, दोनों में से किसी पर भी ज़कात नहीं आएगी।
गिरवी रखी हुई चीज़ के बारे में मसला ये है कि दोनों में से किसी की चीज़ किसी पर भी ज़कात नहीं आएगी। अच्छा, हमारे यहाँ देहातों में बहुत से देखा होगा आपने भी कि ज़मीन गिरवी रखी जाती है, हाँ ज़मीन, लेकिन उसमें ये याद रखे बहुत गलती हो रही है कि सूद का माल खाया जा रहा है। कैसे? जो ज़मीन गिरवी होती है उससे नफ़ा उठाना दुरुस्त नहीं है, उससे पैदावार जो होती है उस पैदावार का मालिक वो है जो उसका मालिक है असल, जिसके पास गिरवी रखी गई है ज़मीन वो उसका मालिक नहीं है। इसलिए जिसके पास गिरवी रखी गई है अगर वो पैदावार से नफ़ा उठा रहा है तो ये सूद है जो उसके लिए नाजायज़ और हराम है, समझे। जो जिसकी ज़मीन है वो मालिक है ज़मीन का, चाहे वो दूसरे के पास गिरवी रखी गई है, लिहाजा ज़मीन से जो पैदावार होगी उसका मालिक वही होगा जो ज़मीन का मालिक है। जिसके पास गिरवी रखी गई है वो मालिक नहीं है, अगर वो उस ज़मीन से फ़ायदा उठा रहा है तो ये सूद के ज़ुमरे में आएगा, ये सूद में दाखिल होगा जो कि दुरुस्त नहीं है। अल्लाह ताला अमल की तौफीक, सुभान अल्लाह।